फ्रेंड्स, ऑल इंडिया जीके में आपका स्वागत है। ठीक है फ्रेंड, 2018-19 में महत्वपूर्ण स्थापना की कौन से चीज़ कहाँ में स्थापित किया गया है उसके बारे में हम आपका मोस्ट 21 क्वेश्चन का वीडियो लेकर आए हैं फ्रेंड, जो आपका एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देखेंगे पहला क्वेश्चन कि भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क कहाँ शुरू हुआ। तो हुआ है मुंबई में फ्रेंड्स। ठीक है, तो इस पार्क का नाम है एसेल बर्ड पार्क, जिसमें 60 पक्षियों की प्रजाति को रखा गया है, जिसमें 500 से अधिक पक्षी को रखा गया है उसमें। ठीक है फ्रेंड, दूसरा क्वेश्चन, भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन फ्रेंड्स, भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन कहाँ शुरू हुआ। तो ये कोलकाता में हुआ फ्रेंड्स, और इसके ऊपर से हुगली नदी बह रहा है फ्रेंड्स। ठीक है, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखा जाए, देश का पहला ई कचरा क्लिनिक किस शहर में खोला गया। तो भोपाल में। देश का पहला ई कचरा क्लिनिक किस शहर में खोला गया। तो भोपाल में। चौथा नंबर क्वेश्चन देखा जाए फ्रेंड्स कि भारत का पहला कचरा कैफे कहाँ खोला गया। ये क्वेश्चन हम आपको पहले भी अगला वीडियो में बताए थे फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है फ्रेंड्स कि भारत का पहला कचरा कैफे कहाँ खोला गया। तो ये खोला गया छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में। जो उस राज्य सरकार ने मतलब जो कचरा को एक जगह इकट्ठा करने के लिए गार्बेज कैफ़े खोला है। जो भी व्यक्ति कचरा लेकर जाएंगे उनके लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने खाने का भी प्रावधान किया है फ्रेंड्स इसके बदले। 5 नंबर क्वेश्चन, कचरे से निर्मित ऊर्जा का उपयोग करने वाला देश का पहला मेट्रो कौन है फ्रेंड्स। कचरा से निर्मित जो ऊर्जा होगा उसके ही यूज करके भारत का कौन सा ऐसा मेट्रो है जो शुरू किया है। तो हो जाएगा दिल्ली मेट्रो। छठा नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय किस शहर में खोला गया। तो ये खोला गया ग्रेटर नोएडा, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। 7 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया फ्रेंड्स। तो बड़ौदा गुजरात में। 8 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला खेल विश्वविद्यालय कहाँ में खोला गया। मणिपुर में। मणिपुर से एक और क्वेश्चन आप याद रख सकते हैं फ्रेंड्स कि पहला फ्लोटिंग पार्क वहीं में है, किबी लामजाओ, जो मणिपुर में पड़ता है। तैरता हुआ उद्यान भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। 9 नंबर क्वेश्चन, विश्व का पहला गेमिंग विश्वविद्यालय कहाँ में खोला गया। तो विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में गेमिंग विश्वविद्यालय पहला खोला गया। 10 नंबर क्वेश्चन कि भारत का पहला डिजाइन डेवलपमेंट सेंटर कहाँ में खोला गया। तो सूरत गुजरात में। सूरत ताप्ती नदी के किनारे बसा है फ्रेंड्स। 11 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र कहाँ में खोला गया। तो केरल के कौन से जगह पे। केरल के कोत्तूर जगह पे। 12 नंबर क्वेश्चन, देश का पहला हाथी अस्पताल, ये भी बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, ये खोला गया है मथुरा उत्तर प्रदेश में। ठीक है, 13 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र कहाँ खोला गया। केरल के कोझिकोड में। ठीक है फ्रेंड्स, अब वर्तमान में कोझिकोड का नाम केरल ही रखा गया है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, 14 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला संगीत संग्रहालय, ये भी बैंक एसएससी बहुत बार रिपीट हुआ है। भारत का पहला संगीत संग्रहालय कहाँ खोला गया। तो ये खोला गया है फ्रेंड्स तिरुवैथारू में खोला गया है फ्रेंड्स, जो तमिलनाडु में पड़ता है। तिरुवैथारू जो तमिलनाडु में है। 15 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव गाँव कहाँ स्थित है। भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव गाँव, ये भी एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है। इसका नाम है फ्रेंड्स फेंग गांव, जो मणिपुर में पड़ता है। भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव गांव। 16 नंबर क्वेश्चन, एशिया का प्रथम डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ खोला गया। तो पटना बिहार में खोला गया एशिया का प्रथम डॉल्फिन रिसर्च सेंटर। जो डॉल्फिन भारत का जलीय जीव भी है फ्रेंड्स, जिसको 2009 में अपनाया गया था, ये भी आप याद रखेंगे। 17 नंबर क्वेश्चन, किस राज्य में देश का पहला डिजिटल गार्डन बनेगा। तो ये केरल में। और डिजिटल गार्डन का मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि उस पेड़ पे क्यूआर कोड का टैग लगाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, उस पेड़ पे क्यूआर कोड का एक टैग लगाया जाता है, जिससे आप पेड़ों के बारे में जान सकते हैं कि मतलब कब तक इसका आयु है, वो कि उसका वैज्ञानिक नाम क्या है। इसके लिए इसके ऊपर क्यूआर कोड भी लगाया गया है। तो फिर 18 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री धरोहर संग्रहालय किस जगह बनेगा। भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री धरोहर संग्रहालय किस जगह बनेगा। तो ये बनेगा गुजरात के लोथल में। आप लोग सब जानते हैं लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित है। और भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री धरोहर संग्रहालय फ्रेंड्स, ये पुर्तगाल देश के सहायता से बन रहा है। आप लोग सब जानते हैं पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है। ठीक है,
और 19 नंबर क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला ब्लॉकचेन जिला घोषित किया है? किस राज्य सरकार ने भारत का पहला ब्लॉकचेन जिला घोषित किया है? ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। तो ये है तेलंगाना में जो हैदराबाद जिला है उसी को ब्लॉकचेन जिला घोषित किया गया है। 20 नंबर क्वेश्चन, 100% सौर रसोई वाला भारत का प्रथम गांव कौन बना है? 100% सौर रसोई का मतलब आप समझिए फ्रेंड्स की मतलब वहाँ पे ना एलपीजी मतलब किरोसिन किसी चीज़ का मतलब खाना बनाने में हम लोग यूज करते हैं उस तरह का यहाँ कुछ भी नहीं होगा। यहाँ सौर रसोई से सिर्फ खाना बनेगा, जो भी काम होगा वो सौर ऊर्जा से ही होगा। यह है बाचा गांव, मध्य प्रदेश का बाचा गांव। ठीक है फ्रेंड्स। 21 नंबर क्वेश्चन, भारत का पहला रेलवे स्टेशन जो 100% सोलर पावर से चलने वाला है, भारत का पहला रेलवे स्टेशन, तो ये हो जाएगा गुवाहाटी। आपसे एक और क्वेश्चन पूछता है फ्रेंड्स कि 100% सौर ऊर्जा से चलने वाला पहला एयरपोर्ट, तो हो जाएगा फ्रेंड्स कोच्चि एयरपोर्ट। ठीक है फ्रेंड्स। आपको ये मोस्ट 21 क्वेश्चन का वीडियो फ्रेंड्स जब आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें।